सबसे पहले ये वीडियो देखिए। नाम लिखा है वो रजब अली वल्द मोहम्मद अफजल भट्टी। रजब तो अपने नाम के साथ भट्ट लिखता है, उसके वालिद साहब भट्टी हैं। मैं इस बात से बड़ा हैरान हूँ, परेशान हूँ। भट्ट साहब से मैं पूछूंगा जनाब तुसी भट्ट जे, भट्टी जे के शाह जे, मेरा जवाब ज़रूर दीजिएगा। मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ ये FIR देकर, और मुझे वो एक कहावत ही याद आ गई कि बंदे को अपनी ज़ात नहीं बदलनी चाहिए, क्योंकि ਜਿਹੜਾ बंदा अपनी ज़ात बदलता है ना, वो मेरे हिसाब नाल अपना अब्बा बदलता है। तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये क्या वजह है कि जनाब रजब वल्द मोहम्मद अफजल भट्टी, आप तो अपने साथ रजब भट्ट लिखते हैं, ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।